सरिया का इतना मजबूत ज्वाइंट आज ले आप कहीं देखले नहीं होगा। वाकई में आप देखी ई ज्वाइंट नहीं है, ई देखी अब टूट जाई। देखी ऐसे करवे तो टूट ही जाई, लेकिन अब देखी कितना मजबूती से ज्वाइंट होता है। ई समझी अमर है, अमर ज्वाइंट। सरिया गल जाई, मुरझा जाई, लेकिन टूट नहीं सकला बिल्डिंग अगर बढ़िया से मरा जाई बिल्डिंग में। दोनों ओर से देखी भी मराता, भी मार के ओकरे बाद बिल्डिंग हुई। अगर एंडिंग हो जाए मालूमो नहीं चली ज्वाइंटो बात है। बाहर से पूरा ग्राइंडिंग मार दे, फिनिशिंग चाहिए तो ज्वाइंटो नहीं मालूम चली। चलिए लाइक कर दे, लाइक देख वीडियो को पूरा देख लें। अब देखिए एक बार। धन्यवाद धन्यवाद, लाइक कर दें।